Let's do question number 19th of exercise 2b. That is polynomials. Question number 19th is find all the zeros of the polynomial. Polynomial de rakha hai me 2 x ki power 4 minus 11x cube plus 7x square plus 13x minus 7 is being given that two of its zeros are, do zeros de rakhi hai, uski zero of the polynomial kya unse de rakhi hai, 3 plus root 2 and 3 minus root 2, right? Ab hume iske all the zeros of the polynomial nikalne, to yahan pe power 4 hai, to 4 zeros of the polynomial niklenge, right friends? To ab kaise nikalenge? Let's do question number 19th of exercise 2b, that is polynomial. Question number 19th is find all the zeros of the polynomial. Kaun se zeros nikalne hai? 2x ki power 4 minus 11x cube plus 7x square plus 13x minus 7. Iske sare zeros of the polynomial nikalne hai. It being given that two of its zeros are. Isme se do zeros kya hai iske? Two factors constant, 3 plus root 2 and 3 minus root 2. Ye do zeros hai, do factors hai is polynomial ke. To kaise karenge, dekhi, x ki value a gai 3 plus root 2. Iske bracket ke bahar plus hai, to idhar aake kya ho jayega? Minus ho jayega. To 3 plus root 2 equals to 0. To bracket open kar lijiye, to ye aage 3 x minus 3 minus root 2, kyunki minus plus minus, right? Ek factor ye ho gaya. Dusra factor kya hua? Ab x ki value hai 3 minus root 2. Yahan pe plus hai, idhar aake minus ka ho jayega. To minus 3 minus root 2 equals to 0. Bracket open kiya, to x minus 3 plus root 2 equals to 0. Ab hum in dono ko multiply kar lenge, jisse ki hum isko easily divide kar sakenge, right? To dekhiye, x minus 3 minus root 2 into x, ye wali value le li aur ye wali, minus 3 plus root 2. To ye kya aya? Is x ki multiply is pure bracket mein, x minus 3 plus root 2 mein, minus 3 ki multiplication x minus 3 plus root 2 mein, aur minus root 2 ki multiplication x minus 3 plus root 2 mein. तो ये कितना आया? x square minus 3x plus root 2x minus 3x plus 9 minus 3 root 2 minus root 2x minus minus plus 3 root 2 plus minus minus root 2 into root 2 is 2, right? अब x square as it is minus का 3x minus का 3x प्लस का 2x root 2x माइनस का, ये दोनों कैंसिल हो गए, बस x की और कोई वैल्यू नहीं थी, तो आ गया हमारा माइनस का 6x, राइट? अब देखिए 9 है ये माइनस 3 root 3 प्लस 3 root 2, ये दोनों कैंसिल हो गए, प्लस 9 और माइनस 2, तो प्लस का 7 ये आ गया. अब इसको fx मान लेंगे, fx को डिवाइड करेंगे इससे, राइट? तो देखिए ये डिवाइड किया 2x की पावर 4 माइनस 11x क्यूब प्लस 7x स्क्वायर प्लस 13x माइनस 7 और यहां क्या आया x स्क्वायर माइनस 6x प्लस 7. अब यहां x की पावर 4 है, यहां x स्क्वायर है, तो x की पावर 2 से मल्टीप्लाई हुई और बाकी क्या चाहिए, 2 चाहिए, तो 2x स्क्वायर से मल्टीप्लाई की जिससे कि 2x की पावर 4 आ जाए. आ गया 2x की पावर 4. अब इसकी मल्टीप्लाई इसमें क्यूब आया प्लस माइनस माइनस 6 2 जा 12 x क्यूब. अब स्क्वायर आएगा प्लस 14 x स्क्वायर. साइन चेंज हो गए और ये प्लस माइनस होने के कारण कैंसिल हो गए. अब ये प्लस का है और ये माइनस का है, तो आपस में सबट्रैक्ट हो गए और साइन बड़े वाले का लग गया. माइनस ये भी एक माइनस का एक प्लस का है, तो आपस में सबट्रैक्ट हो गए, साइन बड़े वाले का लग गया, प्लस 13x माइनस 7. अब ये देखिए x क्यूब है, यहां x स्क्वायर है, तो प्लस x, तो x क्यूब आ गया
अब माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस सेवन एक्स, अब ये माइनस हो गया साइन, ये प्लस हो गया और ये माइनस हो गया, तो ये कैंसिल हो गया। अब ये एक माइनस का एक प्लस का, तो माइनस का एक्स स्क्वायर, ये एक प्लस का एक माइनस का, प्लस सिक्स एक्स माइनस सेवन। अब माइनस का एक्स स्क्वायर है, यहाँ प्लस का है, तो माइनस वन से इसकी मल्टीप्लाई माइनस वन से करेंगे तो यही आ जाएगा माइनस एक का एक्स स्क्वायर, माइनस माइनस प्लस सिक्स एक्स, प्लस माइनस माइनस सेवन, साइन चेंज्ड हो गए और ये पूरा कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, ये भी और ये भी, रिमाइंडर क्या आया जीरो। तो अब एफ एक्स लिखते हैं, अगर हम एफ एक्स था हमारा 2x की पावर 4 माइनस 11x क्यूब प्लस 7x स्क्वायर प्लस 13x माइनस 7, उसको हम क्या लिख सकते हैं, ये दो फैक्टर्स थे हमारे, तो ये क्या फैक्टर्स थे हमारे, ये थे x माइनस 3 माइनस रूट 2, x माइनस 3 प्लस रूट 2, इन दोनों से डिवाइड करने के बाद, इन दोनों की मल्टीप्लाई करने के बाद जो आया था उससे डिवाइड करने के बाद एफ एक्स को हमारा क्या बचा, ये बचा 2x स्क्वायर प्लस x माइनस 1, राइट। अब इसके फैक्टर्स निकाल लें, तो ये देखिए x माइनस 3 माइनस रूट 2 एज इट इज, x माइनस 3 प्लस रूट 2 एज इट इज, तो ये क्या आया 2 1 2, ऐसे फैक्टर्स की प्लस x आए तो 2x स्क्वायर, ये देखिए यहाँ बचा माइनस का 2x स्क्वायर, क्योंकि प्लस माइनस माइनस, अब इसके क्या फैक्टर्स बन जाएंगे 2x और x, लेकिन हमें प्लस का चाहिए, तो ये छोटा वाला माइनस का और बड़ा वाला प्लस का, तो प्लस का 2x माइनस x माइनस 1, तो ये आ गया x माइनस 3 माइनस रूट 2 ब्रैकेट x माइनस 3 प्लस रूट 2 ब्रैकेट, और अंदर वाले ब्रैकेट में से 2x कॉमन आया तो x प्लस 1 बचा, दूसरे में से माइनस 1 कॉमन आया तो x प्लस 1 बचा, तो बाहर क्या निकल गया x माइनस 3 माइनस रूट 2, x माइनस 3 प्लस रूट 2, और इन दोनों में से x प्लस 1 कॉमन निकला तो क्या बचा 2x माइनस 1 बच गया, राइट। आप देखिए ये दो फैक्टर्स तो ये वाले थे, इसको निकाल के नहीं दिखा रही हूँ, ये दोनों निकाल के दिखा रही हूँ, आप इनको इसके साथ में लिख सकते हैं, राइट। तो देखिए x माइनस 3 माइनस रूट 2, चलिए निकाल के दिखा देते हैं, इक्वल्स टू 0 था तो x की वैल्यू क्या आ गई, ये इधर चले गए तो 3 प्लस रूट 2, इसी तरीके से x माइनस 3 प्लस रूट 2 इक्वल्स टू 0 था तो x की वैल्यू क्या आ गई, ये उधर चले गया 3 माइनस रूट 2, अपोजिट साइन हो गए। अब दूसरा x प्लस 1 की वैल्यू 0 थी तो x की वैल्यू क्या आ गई माइनस 1, और इसी तरीके से 2x माइनस 1 की वैल्यू 0 थी तो 2x की क्या आ गई 1, और x की क्या आ गई 1/2। तो हमारे कौन कौन से फैक्टर्स हो गए, दैट मीन्स 3 प्लस रूट 2, 3 माइनस रूट 2, माइनस 1 एंड 1/2 आर द जीरोज ऑफ पॉलीनोमियल आंसर। थैंक यू। इफ यू अंडरस्टैंड द स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन ऑफ दिस वीडियो, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल ऑन मैथ्स एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स। थैंक यू।